क्या कर रहे फैसल भाई इस गाड़ी में? पता नहीं भाई, लेके आ गए, जान खा रहा है ये बंदा। हिमालय से पहले सबसे पहले टेस्ट गराज में हुआ। हमने अपने दोस्त के गराज में अपने मोटरसाइकिल के रजिस्ट्रेशन का काम शुरू किया। बाइक खुल गई, इंजन ओपन हुआ, पार्ट्स इधर उधर। इस फेज पे मैं अकेला नहीं था, मेरे साथ मेरे दोस्त थे। कोई नट बोल्ट खोल रहा है, कोई चाय मंगवा रहा है, कभी डिबेट्स होती। मॉडल गाड़ी का है 99 ಓದ್ಕೊಂಡು ಮೆಕ್ಯಾನಿಕ್ ಅಂತ ಕರೀ ನಾಕೆ गाड़ी को हल्का सा मजाक, थोड़ी मस्ती पर फोकस फुल था। कुछ पार्ट्स सैंडब्लास्ट के लिए चले गए, कुछ पार्ट्स पेंटिंग के लिए। टाइम प्रेशर था पर होप भी था। सब कुछ स्मूथ चल रहा था जब तक हमारे पार्ट्स सैंडब्लास्ट से आए। उसमें से एक पार्ट्स चेंज हो गया था। वो छोटा पार्ट्स नहीं था, उसको इंजन का दिल कहलाया जाता है।